अरे बच्चों ये तो देव है। अरे देव क्या हुआ, रो क्यों रहे हो? भैया भैया मुझे एप चेंज वाला ट्रैक्टर चाहिए। अच्छा तुम्हें HMT ट्रैक्टर चाहिए? हाँ चलो भगवान जी से मांग लो, तुम्हें ट्रैक्टर मिल जाएगा। पानी दे देना यार। चलो उधर ढूंढते आओ फटाक से। इस खेत में है क्या, देखना। इधर नहीं है। चलो इस टंकी के पास देखते हैं इधर है क्या। देखो इसमें है क्या ट्रैक्टर? इसमें नहीं है ट्रैक्टर। अरे यार इसमें तो पानी भरा हुआ है यार, इसमें ट्रैक्टर भी नहीं है। अरे यार देव उस पेड़ के पास देखना, वहां पे है क्या कुछ। इधर भी नहीं है। अरे उधर चलो, उधर वो फरस वहाँ गिट्टी के पास होगा, उधर फरस के पास देखना उधर। इधर है क्या कुछ? इधर भी नहीं है। पता नहीं यार हमारा ट्रैक्टर मिलेगा या नहीं यार, पता नहीं कहाँ होगा यार। चलो उधर पेड़ पौधों के पास देखते हैं यार देव, चलो। हाँ जी बच्चों, अगर प्लीज़ आपको अगर दिख रहा है तो भाई प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बता देना भाई अगर आपको कोई पार्सल दिख रहा हो तो। इधर भी नहीं है। पता नहीं यार हमारा ट्रैक्टर हमको मिलेगा या नहीं यार देव। देव इन पेड़ के पास देखो यार, चलो इस पेड़ के पास देखना, इधर है क्या। अंदर जाके देखो यार, पता नहीं कहाँ होगा यार। हाँ, कहाँ पे? अरे हाँ बच्चों, ये तो कोई पार्सल है यार, ये तो कोई बॉक्स है यार, ये तो कोई बॉक्स है यार। अरे वाह, ये तो कोई बॉक्स है यार, ये तो बच्चों कोई पार्सल है यार, वाह। चलो देव इधर कोई है तो नहीं, देखते हैं इधर कोई है तो नहीं पहले। चलो इधर तो कोई भी नहीं है। चलो देव इसकी फटाक से अनबॉक्सिंग करो यार, निकालो भाई। ये तो कोई नया ट्रैक्टर लग रहा है, पता नहीं किसका है यार। बच्चों पता नहीं यार गाइस इसमें क्या होगा यार। हाँ जी बच्चों, तो फाइनली भाई देव ने टेप निकाल लिया। टेप निकालो यार फटाक से यार देव। तो बच्चों फाइनली यार टेप भी निकल गया। अब देखते हैं भाई इसमें क्या निकलता है। अरे हाँ जी बच्चों, इस पार्सल में यार क्या है यार, तो इसमें सच में मुझे ट्रैक्टर लग रहा है कोई। अरे वाह, ये देखो बच्चों, इसमें तो कोई ट्रैक्टर ही है यार सच में। टेप इसको निकालो यार। इसके साथ ट्राली भी और ट्रैक्टर है। हाँ जी बच्चों, ये देखो यार फाइनली भाई इसके साथ तो भाई टैंकर भी आया है यार। ट्रैक्टर के साथ टैंकर कितना शानदार है बच्चों, ये देखो यार। देव अब तो तुम खुश हो ना, तुम्हें तुम्हारा ट्रैक्टर मिल गया है ना। मैं खुश हूँ। वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब किसको करना है, चैनल को ना। चैनल को तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार भाई। देव यार ये तो इसे चला के तो दिखाओ यार, देख कैसे चलता है ये। हाँ यार, हाँ जी बच्चों, तो फाइनली भाई देव उसका ट्रैक्टर आपको चला के दिखाने वाला है भाई। चैनल पे जो भी नया हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हाँ जी बच्चों, ये देखो भाई चैनल। हाँ जी बच्चों, तो ये देखो भाई देव उसके ट्रैक्टर को चला रहा है। हाँ यार ट्रैक्टर तो बहुत शानदार है यार देव तुम्हारा।
बच्चों, तो फाइनली भाई देव ने उसके ट्रैक्टर को चला के दिखा दिया है आपको। और भाई ये देखो ट्रैक्टर का लुक पास से भाई, बहुत ही शानदार लग रहा है यार मुझे तो ट्रैक्टर यार। ये देखो भाई इसके पीछे टैंकर भी लगा हुआ है, इसमें यहाँ से ना पानी डालते हैं। ये देखो बच्चों, जल ही जीवन है, सेव वाटर। भाई कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये ट्रैक्टर कैसा लगा भाई। और बाकी ट्रैक्टर का लुक मैं आपको पास से दिखाई देता हूँ। ये देखो बहुत ही शानदार लग रहा है ट्रैक्टर तो देव अब तुम खुश है ना? हाँ, वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करो। हाँ जी बच्चों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में भाई। चैनल को सब्सक्राइब करके जाना बच्चों।